आज उठते ही मैं सबसे पहले बालकनी में गई और मैंने मौसम देखा, मस्त बारिश वाला हो रहा था। उसके बाद मैंने अंदर आके सब्जी बनाई, उसके बाद अपने लिए पोहा बनाया। मैं सब्जी रोटी कम अवॉइड ही करती हूँ ब्रेकफास्ट में, पोहा या फिर ऐसा कुछ खाती हूँ। तो बेसिक सा पोहा बनाया था, प्याज डाला, उसको थोड़ा सा भुनने दिया, उसके बाद टमाटर और हरी मिर्ची ऐड कर दी थी। बेसिक मसाले जो रेगुलर मसाले होते हैं वो ऐड करने के बाद इसको अच्छे से भून लिया। उसके बाद इसमें पोहा ऐड कर लिया था। पोहा ऐड करने के बाद हल्का सा उसको फ्राई किया। थोड़ा बहुत भुनने के बाद उसमें जो मैंने पीनट्स फ्राई किए थे वो उसके ऊपर से डाल दिए थे और यहाँ पे मेरा पोहा रेडी हो गया था। अपने फटाफट ऑफिस के लिए पैक किया ब्रेकफास्ट, सीधा चली गई ऑफिस। आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। बाय गाइस।